Hello student, this is the VSK and you are watching YouTube channel VSK Easy Physics. In this video, I'm going to start a new chapter. The name of that chapter is Motion in Two Dimension. इस चैप्टर का दूसरा नाम भी है मोशन इन अ प्लेन. ओके, इसमें बेसिकली दो मेन पार्ट्स आते हैं. फर्स्ट वन इज अ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और सर्कुलर मोशन. सेकंड वन इट इज अ प्रोजेक्टाइल मोशन. तो इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं जिसका टॉपिक होगा यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. इस पूरे सीरीज में यानी इस चैप्टर के अंडर मोशन इन अ टू डायमेंशन चैप्टर के अंडर मोस्ट प्रोबेबली 12 टू 13 वीडियोस आएंगे जिसमें हम अलग अलग लेवल्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे. सो इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक है दैट इज नथिंग बट द यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. सो लेट अस स्टार्ट वन बाय वन. First question, an electric fan has blades of length 30 cm as measured from the axis of rotation. Okay, if the fan is rotating at 1200 rpm, that is a revolution per minute, the acceleration of a point on the tip of the blade is about. Okay, here we have to find out the acceleration of that point, okay, which is present at the tip of a blade. So, us blade ka length kitna hai? It is given, it is around 30 centimeter from the axis of rotation. Wo kitne speed se rotate ho raha hai? So, it is rotating with a RPM 1200, that is a revolution per minute. Okay, so let us imagine that this is a situation like this one. This is one fan. Okay, so this is that point, the point हमें इसका acceleration find out करना है जब ये rotate होगा. तो जब ये rotate हो रहा है तो definitely ये uniform circular motion यहाँ पे कर रहा है. Okay, uniform circular motion कर रहा है. The axis of rotation से उस point का distance अगर देखते हो आप axis of rotation से वो कितना है, it is around 30 centimeter. So radius of that point it is given. The radius is equals to 30 centimeter, which is equals to 0.3 meter. Okay. Secondly, जब वो constant speed से घूम रहा है, okay? So this is the case of the uniform circular motion, क्योंकि उसका RPM fix है, एक minute में 1200 revolution कर रहा है. So on the basis of this one, we can find out the frequency. The frequency it is equals to 1200 divided by 60, that is a revolution per second. Okay, so this is equals to 20. Okay, so frequency aapko mil chuka hai. Ab on the basis of that one, hum omega bhi nikal sakte. Omega is equals to 2 pi into n, aur n ki value yahan pe diya hai 20. Okay, 20 hertz frequency humne calculate kiya hai. To substitute karne ke baad omega aayega, it is equals to 40 radian per second. Okay, so अब हमें acceleration find out करना है उस point का जो tip of the blade पे है. Okay, अब जब वो circular motion perform कर रहे वो point, तो definitely यहाँ पे uniform circular motion है. अगर uniform circular motion है तो वहाँ पे एक ही acceleration होगा. That acceleration is nothing but the radial acceleration. Therefore, the radial acceleration, it is equals to a suffix r, it represents the radial acceleration. क्योंकि tangential acceleration नहीं रहेगा, क्योंकि वहाँ पे उसकी speed जो भी है, ये constant है. Okay? तो उसका speed दिया है, वो constant है, इसलिए सिर्फ एक ही acceleration होगा, that is nothing but the radial acceleration, which is also called as an centripetal acceleration. Okay? Which is equals to omega square into R. Omega की वैल्यू हमने फाइंड आउट किया है, R की वैल्यू फाइंड आउट किया है, सबट्रूट दिस टू वैल्यूज इन दिस इक्वेशन, इट इज इक्वल्स टू नाउ, इट्स सॉरी, यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू कितना आना चाहिए, 40 पाई.
Okay, so here it is equals to 4 0 pi multiplied by 4 0 pi omega square multiplied by 0.3. It is equals to 1600 40 multiplied by 40 into 3.14 multiplied by 3.14 multiplied by 0.3. This is equals to, जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये अराउंड आएगा 4732.6. ओके, अब ये आंसर आ रहा है एंगुलर एक्सेलरेशन का, विच इज इक्वल्स टू 4732.6. ये एग्जैक्ट आंसर हो गया मीटर पर सेकंड स्क्वायर. ओके, सो ये हो गया एक्सेलरेशन. अब इससे क्लोज अगर देखते हो तो कौन सा आंसर हो सकता है, तो मेरे हिसाब से ऑप्शन बी इज करेक्ट वन, विच इज 4740. ओके, ऑप्शन बी इज करेक्ट वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, टू बॉडीज ऑफ मास 10 kg एंड 5 kg मूविंग इन एन कॉन्सेंट्रिक ऑर्बिट्स ऑफ रेडाई कैपिटल आर एंड स्मॉल आर such that their periods are the same. Okay, उनके time periods same है. Then the ratio between their centripetal accelerations are. Okay, so यहाँ पे हमें दो different bodies दिए हैं. First body का mass है 10 kg, second body का mass है 5 kg. Okay, जो भी 10 kg का mass है, it is rotating in that orbit whose radius is a capital R. छोटा बॉडी जो भी है 5 kg का, वो स्मॉल r इतने रेडियस में वो रिवॉल्व हो रहा है. ओके, उस सर्कल में वो रिवॉल्व कर रहा है. अब सिचुएशन कैसा है देख लीजिए. सिचुएशन इज लाइक दिस वन. सो यहाँ पे एक 10 किलो का ऑब्जेक्ट कंसिडर करता हूँ. ओके, 10 kg जो यहाँ पे रिवॉल्व हो रहा है इन दैट ऑर्बिट हुज रेडियस इज द कैपिटल r. सेकंड ऑब्जेक्ट इज देयर हुज मास इज द 5 kg. ओके, 5 kg विच इज रिवॉल्विंग इन दिस सर्कल ऑर्बिट हैविंग द रेडियस ऑफ स्मॉल r. ओके, अब यहाँ पे उनका कहना है कि दोनों का टाइम पीरियड सेम है. ओके, सो इसका एक्सेलरेशन फाइंड आउट करते हैं. रेडियल एक्सेलरेशन, द रेडियल एक्सेलरेशन ऑफ दिस 10 kg बॉडी, इट इज गिवन बाय, इट इज इक्वल्स टू रेडियल एक्सेलरेशन ऑफ 10 kg बॉडी, इट इज इक्वल्स टू ओमेगा स्क्वायर कैपिटल आर. ओके, सो ओमेगा स्क्वायर कैपिटल आर, ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा इज नथिंग बट द 2 पाई अपॉन कैपिटल टी. सो देयरफॉर इट इज इक्वल्स टू 2 पाई अपॉन कैपिटल टी सफिक्स आर टू द पावर 2 इनटू कैपिटल आर. ओके, ये ए आर हो गया. अब उसी तरह इसका रेडियल एक्सेलरेशन हम फाइंड आउट करते हैं सेकंड बॉडी का जिसका मास है 5 kg. तो उसका रेडियल एक्सेलरेशन इट इज इक्वल्स टू ए सफिक्स स्मॉल आर, इट इज इक्वल्स टू ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा स्मॉल आर स्क्वायर इनटू स्मॉल आर. सो दिस इज इक्वल्स टू 2 पाई, सेम वे हम लिख सकते हैं कैपिटल टी स्मॉल आर टू द पावर 2 इनटू स्मॉल आर. ओके, अब इन दोनों का मैं रेशियो लेना है. जैसे कि आपने कहा गया द रेशियो बिटवीन देयर सेंट्रिफ्यूगल एक्सेलरेशंस आर. ओके, तो रेशियो कैसा आएगा यहाँ पे देख लेते हैं हम. सो ए कैपिटल आर, ए सफिक्स कैपिटल आर अपॉन ए सफिक्स स्मॉल आर, दैट इज द रेडियल एक्सेलरेशन ऑफ फर्स्ट ऑर्बिट विथ रिस्पेक्ट टू द रेडियल एक्सेलरेशन ऑफ द सेकेंड ऑर्बिट. दिस रेडियल एक्सेलरेशंस आर ऑल्सो कॉल्ड एज अ सेंट्रिफ्यूगल एक्सेलरेशन. इट इज इक्वल्स टू 2 pi upon t r whole square upon 2 pi upon t suffix small r whole square into capital R upon small r. Okay, अब यहाँ पे क्या cancel होगा, क्या बचेगा वो हम देख लेंगे यहाँ पे. So जैसे कि हमें दिख रहा है यहाँ पे कि 2 pi get cancel. Okay, अब यहाँ पे दोनों का, जैसे कि यहाँ पे कहना था कि दोनों का टाइम पीरियड सेम है.
okay? So therefore capital T suffix small capital R और T suffix small r, ये दोनों वैल्यू सेम होने की वजह से ये पूरा टर्म्स कैंसिल होगा, ओके? सो व्हाट इज रिमेनिंग, द रिमेनिंग इज कैपिटल R अपॉन स्मॉल r, कैपिटल R अपॉन स्मॉल r. सो यहाँ पे आंसर जो भी है द ए ऑप्शन इट इज करेक्ट वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, टू रेसिंग कार्स ऑफ मास M1 एंड M2 आर मूविंग इन सर्कल्स ऑफ रेडियस R1 एंड R2 रिस्पेक्टिवली, ओके? देयर स्पीड्स आर सच दैट ईच मेक्स एन कंप्लीट सर्कल इन द सेम ड्यूरेशन ऑफ टाइम, यानी उनके दोनों का टाइम पीरियड सेम है. द रेशियो ऑफ देयर एंगुलर स्पीड एट द फर्स्ट टू द सेकेंड कार इज, ओके? यहाँ पे उन्होंने सीधा सीधा दिया है कि टाइम पीरियड अगर सेम है तो डेफिनेटली एंगुलर स्पीड भी सेम रहेगा, ओके? सो देयरफॉर उनका आंसर जो भी आएगा इट इज इक्वल्स टू सी ऑप्शन इज करेक्ट वन. बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है बिकॉज यहाँ पे ओमेगा इट इज इक्वल्स टू 2π अपॉन कैपिटल टी. अब टाइम पीरियड अगर सेम है तो एंगुलर स्पीड भी सेम रहेगा, ओके? सो उनका कहना है कि M1 और M2 आर मूविंग इन अ सर्कल ऑफ रेडियस R1 एंड R2. देयर स्पीड्स आर सच दैट ईच मेक्स कंप्लीट सर्कल इन द सेम ड्यूरेशन ऑफ टाइम, यानी एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने के लिए उनको जो भी टाइम लग रहा है दैट टाइम इज सेम, देयरफॉर कैपिटल टी इज सेम, देयरफॉर ओमेगा इज सेम. द आंसर सी ऑप्शन इज करेक्ट वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, अ पार्टिकल पी इज मूविंग इन अ सर्कल ऑफ रेडियस ए विथ अ यूनिफॉर्म स्पीड वी, ओके? सी इज द सेंटर ऑफ द सर्कल एंड ए बी इज अ डायमीटर. व्हेन पासिंग थ्रू पॉइंट बी द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ पॉइंट सॉरी ऑफ पी अबाउट ए एंड सी आर इन द रेशियो, ओके? सो बिफोर सॉल्विंग ट्राई टू अंडरस्टैंड द सिचुएशन, ओके? तो सिचुएशन कैसा है, यहाँ पे एक पार्टिकल दिया गया, इट इज मूविंग इन अ सर्कल जिसका रेडियस है आर, ओके? विथ अ यूनिफॉर्म स्पीड वी, वो पार्टिकल का लीनियर स्पीड कितना है, वी. एंड सी इज अ सेंटर एंड अगेन सेंटर ऑफ दैट सर्कल एंड ए बी इज अ डायमीटर, ओके? लेट्स कंसिडर दिस सिचुएशन इज लाइक दिस वन. So here, this one, it is a particle, okay, which is nothing but the P. Particle P है और वो point जो भी है, point का नाम हम देंगे यहाँ पे B. ये जो भी है, this is center, it is a C, और ये जो भी है, it is a A, okay? उनका कहना है कि C is the center of the circle, okay, है, center of the circle. And AB is a diameter, so AB is a diameter. Okay, C to P, ये distance कितना होना चाहिए? उन्होंने दिया है, it is nothing but the A, small a, that is the radius, और A to C भी small a होगा, और A से लेके B तक, it is equals to twice of A, so distance AB, it is equals to twice of A, और distance CB, it is equals to A, that is nothing but the radius, okay? अब जब पॉइंट यहाँ पे अगर वो पॉइंट सर्कुलर मोशन कर रहा है तो उस वक्त उसका जो भी टेंजेंशियल वेलोसिटी होगा दैट इज द लीनियर वेलोसिटी, इट इज अ वी, ओके? तो उस वक्त लीनियर वेलोसिटी वी है और वो सेंटर से कितना दूर है, सो इट इज एट अ पॉइंट ए. सो यहाँ पे उसका एंगुलर वेलोसिटी कितना हो सकता है अबाउट द पॉइंट सी, द एंगुलर वेलोसिटी अबाउट द पॉइंट सी इट इज इक्वल्स टू इट्स अ वी अपॉन ए, ओके? अब थोड़ा इमेजिन कीजिए कि इसी पॉइंट का, ओके, उसी पार्टिकल का हमें एंगुलर वेलोसिटी निकालना है अक्रॉस द पॉइंट ए. सो इमेजिन दैट सिचुएशन इज लाइक दिस वन, ओके? तो जो भी बड़ा सर्कल आपको दिख रहा है जिसका रेडियस, अब इस बड़े सर्कल के लिए ए इज अ सेंटर
और ए से लेके पॉइंट बी तक जो भी डिस्टेंस है इट इज इक्वल टू ट्वाइस ए, यानी रेडियस ऑफ दिस सर्कल इज इक्वल टू ट्वाइस ए, उसकी लीनियर वेलोसिटी दिया है वी। ओके सो यहाँ पे ओमेगा अबाउट एंगुलर वेलोसिटी ऑफ दैट पार्टिकल अबाउट द पॉइंट ए, ओमेगा सफिक्स ए इट इज इक्वल टू, ओमेगा सफिक्स ए इट इज इक्वल टू, सो वेलोसिटी लीनियर वेलोसिटी अपॉन रेडियस, रेडियस कितना है इट इज द ट्वाइस ए। ओके सो अब एंगुलर वेलोसिटी मिल गया हमें अबाउट द पॉइंट सी, एंगुलर वेलोसिटी मिल गया अबाउट द पॉइंट ए। अब हमें फाइंड आउट करना है इन दोनों का रेशियो। सो फाइनली व्हेन पासिंग थ्रू पॉइंट बी द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ पी अबाउट ए टू द सी, सो पहले ओमेगा ए अपॉन ओमेगा सी इट इज इक्वल टू, सो वी अपॉन ट्वाइस ए वी अपॉन ए, सो इट इज इक्वल टू वी वी गेट कैंसल, ए ए गेट कैंसल, सो व्हाट इज रिमेनिंग, रिमेनिंग इज इक्वल टू 1/2। सो मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का जो भी आंसर होगा दैट इज नथिंग बट द 1:2 होना चाहिए। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, अ मास ऑफ 100 ग्राम इज टाइड टू वन एंड ऑफ अ स्ट्रिंग 2 मीटर लॉन्ग। ओके अ बॉडी इज रिवॉल्विंग इन अ हॉरिजॉन्टल सर्कल मेकिंग अ मैक्सिमम ऑफ 200 रिवॉल्यूशन पर मिनट। द मैक्सिमम सॉरी द अदर एंड ऑफ द स्ट्रिंग इज फिक्स एट द सेंटर ऑफ द सर्कल ऑफ रिवॉल्यूशन। ओके द मैक्सिमम टेंशन दैट द स्ट्रिंग कैन बियर इज अप्रोक्सीमेटली। ओके तो मैक्सिमम कितना टेंशन वो बियर कर सकता है, सो इट इज जस्ट अ स्ट्रिंग स्टोन प्रॉब्लम। ओके सो लेट अस इमेजिन दैट दिस सिचुएशन इज लाइक दिस वन, हियर देयर इज अ वन मास हैविंग 100 ग्राम। ओके ये मास हम कंसिडर करें जिसका वैल्यू दिया है इट इज इक्वल टू 100 ग्राम, इट इज टाइड टू द वन एंड ऑफ द स्ट्रिंग, लेट अस इमेजिन दैट दिस इज दैट स्ट्रिंग हुज लेंथ इज अ 2 मीटर, सो इसका लेंथ हम यहाँ पे 2 मीटर कंसिडर करते हैं 2 मीटर। ओके द बॉडी इज रिवॉल्विंग इन अ हॉरिजॉन्टल सर्कल, लेट अस इमेजिन दैट दिस इज द हॉरिजॉन्टल सर्कल ऑफ मैक्सिमम ऑफ 200 रिवॉल्यूशन पर मिनट, सो फ्रीक्वेंसी दिया है पर मिनट में, हम फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं पर सेकंड में। ओके द अदर एंड ऑफ द स्ट्रिंग इज फिक्स एट द सेंटर ऑफ द सर्कल ऑफ रिवॉल्यूशन। ओके सो अदर एंड को यहाँ पे हमने फिक्स कर दिया, द मैक्सिमम टेंशन दैट कैन स्ट्रिंग कैन बी बियर, तो मैक्सिमम टेंशन निकालना है। हमने थ्योरी में ऑलरेडी देखा है कि जब ऐसे सिस्टम में जब ये मास सर्कुलर मोशन कर रहा है तो सर्कुलर मोशन होने के लिए सेंट्रीपेटल फोर्स की जरूरत होती है, और वो सेंट्रीपेटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है, सर टेंशन इनसाइड द स्ट्रिंग, इस स्ट्रिंग में जो भी टेंशन प्रोड्यूस होगा दैट टेंशन प्रोवाइड नेसेसरी सेंट्रीपेटल फोर्स फॉर द सर्कुलर मोशन ऑफ दिस ऑब्जेक्ट। ओके सो वो सेंट्रीपेटल फोर्स इन टर्म्स ऑफ टेंशन किसके ऊपर डिपेंड होगा, इट डिपेंड्स ऑन सम थिंग्स, सो इट डिपेंड्स ऑन मास ऑफ दैट ऑब्जेक्ट विच इज रिवॉल्विंग, इट डिपेंड्स ऑन इट्स एंगुलर वेलोसिटी। ओके इट अगेन डिपेंड्स ऑन द रेडियस ऑफ दैट सर्कल इन विच दैट पार्टिकल इज गोइंग टू रिवॉल्व। ओके सो यहाँ पे टेंशन जो भी है, मास जो सर्कुलर मोशन कर रहा है, एंगुलर वेलोसिटी उसका और रेडियस ऑफ दैट सर्कल, इन तीनों के ऊपर डिपेंड होगा। जितना ज़्यादा मास होगा उतना ही ज्यादा टेंशन होगा, जितनी ज्यादा एंगुलर वेलोसिटी होगा उतना ही ज्यादा टेंशन। टेंशन का करेक्ट फॉर्मूला इट इज इक्वल टू टेंशन इट इज इक्वल टू एम इंटू ओमेगा स्क्वायर आर। ओके एम इंटू ओमेगा स्क्वायर आर। ओके अब उनका कहना है कि मैक्सिमम यहां पे इतने रिवॉल्यूशन हो सकते हैं, तो डेफिनेटली अगर मैक्सिमम इतने रिवॉल्यूशन हो रहे हैं तो यहाँ पे टेंशन भी मैक्सिमम हम कंसिडर करके चलेंगे, सो देयरफॉर टी मैक्स इट इज इक्वल टू एम की वैल्यू पता है इट इज इक्वल टू
100 ग्राम उसको हम SI यूनिट में कन्वर्ट करते हैं केजी में, सो इट इज इक्वल टू 0.1 केजी मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा। ओमेगा इज नथिंग बट द 2 पाई इनटू फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ पे 200 रिवोल्यूशन पर मिनट है। ओके, तो इसके बेसिस पे हम ओमेगा फाइंड आउट कर सकते हैं। ओमेगा इज इक्वल टू 2 पाई इनटू एन, सो एन इज नथिंग बट द फ्रीक्वेंसी नंबर ऑफ रिवोल्यूशन पर सेकंड, लेकिन पर मिनट दिया है तो इट इज द 200 डिवाइडेड बाय 60, सो 100 गेट कैंसिल। सो यहाँ पे 40 डिवाइडेड बाय 6 दिस इज इक्वल टू, या इसको कैंसिल कर दो, यहाँ पे 3 आएगा, सो 20 पाई बाय 3, सो दिस इज द वैल्यू ऑफ ओमेगा। सब्स्टिट्यूट कर दीजिए ये वैल्यू यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर लेना है तो यहाँ पे आएगा उसकी वैल्यू, इट्स अ 20 मल्टीप्लाइड बाय 20 मल्टीप्लाइड बाय पाई मल्टीप्लाइड बाय पाई अपॉन 9। ओके, सो दिस इज इक्वल टू अगेन ये 400 होगा, 400 मल्टीप्लाइड बाय 0.1 इट इज अगेन इक्वल टू 40 मल्टीप्लाइड बाय 3.14 मल्टीप्लाइड बाय 3.14 अपॉन 9। ओके, सो दिस इज इक्वल टू, जब इसको हम सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के बाद ये वैल्यू आ रहा है ऑलमोस्ट इक्वल टू 87.64। ओके, सो दिस इज द मैक्सिमम टेंशन विच इज इक्वल टू 87.64 न्यूटन। सो यहाँ पे आंसर डी ऑप्शन इज अ करेक्ट वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, टू पार्टिकल्स ऑफ इक्वल मासेस आर रिवॉल्विंग इन अ सर्कुलर पाथ ऑफ रेडाई R1 एंड R2 रिस्पेक्टिवली विद द सेम स्पीड, द रेशियो ऑफ देयर सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस इज। ओके, क्वेश्चन बहुत ही इजी है, लेकिन एक कन्फ्यूजन यहाँ पे हमेशा स्टूडेंट का होता है, वो कन्फ्यूजन कौन सा? तो यहाँ पे देखिए, उन्होंने सेम स्पीड, दोनों पार्टिकल की स्पीड सेम बोला है। अब स्पीड जब बोलते हैं, सिंपली स्पीड, सो दैट इज नथिंग बट द लीनियर स्पीड, इट इज नॉट अ एंगुलर स्पीड, ऑलवेज रिमेंबर दैट। अगर आपने एंगुलर स्पीड बोला तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे जब भी सिंपल स्पीड करके वर्ड आएगा तो वो लीनियर स्पीड होगा। ओके, तो प्रॉब्लम क्या देखिए, दो पार्टिकल्स ऑफ इक्वल मासेस, दोनों पार्टिकल का मास कैसा है, इक्वल है, दे आर रिवॉल्विंग विद द सेम स्पीड, they are revolving in a circular orbit of radius they are different R1 and R2. okay, so hame find out karna hai the ratio of their centripetal forces is, the first particle ka jo bhi centripetal force hoga it is equals to F1, it is equals to, so it is a mv square upon R1. okay, सेकेंड पार्टिकल का जो भी स्पीड है, सॉरी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, इट इज इक्वल टू एम इंटू वी स्क्वायर अपॉन R2। यहाँ पे दोनों पार्टिकल का मास हम सेम कंसिडर कर रहे हैं, दोनों पार्टिकल की वेलोसिटी हम सेम कंसिडर कर रहे हैं। अब इन दोनों का अगर हम रेशियो लेते हैं, दैट इज इक्वल टू F1 अपॉन F2 की वैल्यू लेते हैं, सो दिस इज इक्वल टू एम इंटू वी स्क्वायर अपॉन R1 अपॉन m into v square upon R2. okay, so दोनों पार्टिकल का मास सेम है, दोनों पार्टिकल का वेलोसिटी सेम है, लीनियर स्पीड सेम है, सो mv square गेट कैंसल, सो 1 अपॉन R1 अपॉन 1 अपॉन R2 दिस इज इक्वल्स टू R2 अपॉन R1. सो यहाँ पे F1 अपॉन F2, that is the ratio of their centrifugal forces is R2 upon R1. Option A is correct one. Next question, if the body is moving in a circle of radius R with a constant speed V, its angular velocity is, okay, बहुत easy question. Okay, so we know that one relation, that is equals to V is equals to R omega. Okay, circular motion जब होता है, circular motion में हमने देखा है कि V is equals to R omega, where V is a linear velocity, R is a radius, and omega is nothing but the angular velocity. So on the basis of this one, we can write here
omega, it is equals to V upon R. So option C, option is a correct one. Okay. Next question, a particle moves in a circle of radius 25 centimeter at 2 revolution per second. The acceleration of the particle in meter per second square is. Okay, so हमें यहाँ पे एक पार्टिकल का एक्सेलेशन फाइंड आउट करना है. डेफिनेटली जो रेडियल एक्सेलेशन होगा यानी सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलेशन होगा. अब उस पार्टिकल का रेडियस दिया है, जिस सर्कल में वो रिवॉल्व कर रहा है तो उसका रेडियस दिया है इट इज इक्वल टू 25 सेंटीमीटर और उसका स्पीड दिया है दैट इज नथिंग बट इट मेक्स 2 रिवॉल्यूशन पर सेकंड. तो आपको क्या मिल चुका है यहाँ पे? सबसे पहले आपको मिलेगा यहाँ पे रेडियस विच इज इक्वल टू 25 सेंटीमीटर विच इज इक्वल टू 0.25 मीटर. सेकेंडली आपको फ्रीक्वेंसी मिल चुका है विच इज इक्वल टू 2 हर्ट्ज दैट इज रिवॉल्यूशन पर सेकंड. ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू कैन फाइंड आउट द ओमेगा. ओमेगा इज इक्वल टू 2 पाई इंटू एन विच इज इक्वल टू 2 पाई इंटू 2. ओके, एन की वैल्यू दिया है सो दिस इज इक्वल टू 4 पाई. ओके 4 पाई. सो और दोनों चीजें हमें मिल गया, फ्रीक्वेंसी सॉरी ओमेगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी या एंगुलर वेलोसिटी और रेडियस. अब हमें फाइंड आउट करना है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन ऑफ दैट पार्टिकल. तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन ऑफ दैट पार्टिकल दैट इज द रेडियल एक्सेलरेशन इज इक्वल टू ओमेगा स्क्वायर इनटू आर. ओमेगा स्क्वायर इनटू आर, ओमेगा की वैल्यू है 4 पाई और 4 पाई का स्क्वायर होगा इट इज अ 16 इनटू पाई मल्टीप्लाइड बाय आर. आर की वैल्यू है 0.25. ओके, जब हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे दिस इज इक्वल टू 4 पाई स्क्वायर यहाँ पे सॉरी 16 पाई स्क्वायर इंटू 0.25 होना चाहिए. सो 4 पाई स्क्वायर. सो दिस इज अ एक्सेलरेशन, इट इज अ मीटर पर सेकंड. ओके, सो जो भी आंसर यहाँ पे दिख रहा है आपको ऑप्शन सी इज अ करेक्ट ऑप्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन, अ मास ऑफ 2 kg इज व्रिल्ड इन अ हॉरिजॉन्टल सर्कल बाय मीन्स ऑफ अ स्ट्रिंग at an initial speed of 5 revolution per minute. Okay, keeping the radius constant, the tension in the string is doubled. Okay, the new speed is nearly. Okay, so यहाँ पे situation क्या है उसको अच्छी तरह से देख लीजिएगा. एक object है जिसका mass है 2 kg. Okay, उसका mass हम यहाँ पे m consider करते हैं. इसका radius है it is equals to 2 r. ओके, और ये ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन कर रहा है. अब इसका सर्कुलर मोशन होने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा और वो सेंट्रीपिटल फोर्स यहाँ पे कौन प्रोवाइड कर रहा है? इट इज प्रोवाइडेड बाय दिस टेंशन इन द स्ट्रिंग. इस स्ट्रिंग में जो भी टेंशन क्रिएट हो रहा है दैट टेंशन क्यूज और प्रोवाइड नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स. ओके, सो टेंशन का वैल्यू कितना आएगा? जनरली टेंशन का फॉर्मूला इट इज इक्वल्स टू एम इनटू ओमेगा स्क्वायर इनटू आर. व्हाट इज द एम? मास, ओमेगा एंगुलर स्पीड और रेडियस. ओके, तो जैसे कि हमने इसके पहले भी डिस्कशन किया था कि टेंशन इन द स्ट्रिंग इट डिपेंड्स ऑन दिस 3 फैक्टर्स. अब यहाँ पे 2 केसेस दिए हैं. पहले केसेस में रिवोल्यूशन का जो भी स्पीड रखा है इट इज अ 5 रिवोल्यूशन पर मिनट रखा है. ओके, जब 5 रिवोल्यूशन पर मिनट यानी फ्रीक्वेंसी हम n1 कंसीडर करेंगे उस वक्त टेंशन कितना है? इट इज अ t. उसके बाद सेकंड सिचुएशन में उसका स्पीड बढ़ चुका है, स्पीड बढ़ा है. अगर स्पीड बढ़ा है तो डेफिनेटली यहां पे टेंशन बढ़ेगा. सो टेंशन को उन्होंने किया डबल तो उस वक्त फ्रीक्वेंसी हम इमेजिन करेंगे इट इज n2. हमें n2 की वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट करना है. ओके, अब दोनों केसेस में मास वही है, रेडियस उतना ही है. सो देयरफॉर हियर वी कैन राइट टेंशन इज प्रोपोर्शनल टू ओमेगा स्क्वायर. ओके, व्हाट इज अ ओमेगा? इट इज अ 2 पाई n. सो देयरफॉर टेंशन इज प्रोपोर्शनल टू 2 पाई n होल स्क्वायर. Okay, pi is a constant, 2 is a number. Therefore, finally we can write t is proportional to n square. So, इसको ध्यान में रखते हुए, ये जो भी relation है, इसको ध्यान में रखते हुए, अब यहाँ पे हम
इसका रिलेशन यूज कर सकते हैं. देयरफॉर इट इज इक्वल्स टू टी अपॉन टी वन अपॉन टी टू, इट इज इक्वल्स टू एन वन अपॉन एन टू होल स्क्वायर, सॉरी होल स्क्वायर. अब टी वन कितना है, कैपिटल टी. टी टू कितना है, इट इज अ टू टाइम्स ऑफ कैपिटल टी. इट इज इक्वल्स टू एन वन अपॉन एन टू होल स्क्वायर. ओके, सो दिस टी टी गेट कैंसल, सो वन बाय टू इज इक्वल टू दिस वन. ओके, तो इसको मैं यहां पे कंटिन्यू कर रहा हूं. सो इट इज इक्वल टू वन बाय टू, वन बाय टू इट इज इक्वल टू 1 by 2, t t get cancelled, 1 by 2, it is equals to n1 upon n2, n1 is nothing but the initial frequency, it is given, it is a 5, okay, हमें दोनों revolution per minute में निकालना, इसलिए उसको convert नहीं करता, 5 upon n2 का square आएगा, which is equals to 25 upon n2, okay, so n2 is equals to what, 25 multiplied by 2, इट इज इक्वल टू 50. सो देयरफॉर एन टू जो भी रिक्वायर्ड फ्रीक्वेंसी है, इट इज इक्वल टू 50 अंडर रूट में. सो यहाँ पे स्क्वायर है या एन टू का स्क्वायर होना चाहिए, सो एन टू का स्क्वायर. ओके, सो देयरफॉर एन टू इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 50, विच इज ऑलमोस्ट इक्वल टू 7. ओके, रिवोल्यूशन पर मिनट. सो दिस शुड बी द आंसर. सो ऑप्शन डी इज करेक्ट वन. उन्होंने नियरली पूछा है, तो अंडर रूट ऑफ 49 इट इज इक्वल टू 7 होता है, अंडर रूट ऑफ 40 इट इज इक्वल टू 7 point something, सो नियरली इक्वल टू और अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 7. सो ऑप्शन डी इज करेक्ट वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज द लास्ट क्वेश्चन. अ स्ट्रिंग ब्रेक्स इफ इट्स टेंशन एक्सीड्स 10 Newton. A stone of mass 250 gram tied to this string of length 10 cm is rotated in a horizontal circle. The maximum angular velocity of rotation can be. Okay, so यहाँ पे maximum angular velocity कितना होगा वो हमें find out करना है. So situation वही है, एक string जिसका एक एंड हमने मास को अटैच कर दिया और दूसरा एंड एक जगह पे फिक्स है और इसको रिवॉल्व कर रहा है, तो डेफिनेटली ये जो भी मास है इट परफॉर्म सर्कुलर मोशन. और नेसेसरी सर्कुलर मोशन होने के लिए नेसेसरी जो भी सेंट्रिपिटल फोर्स है इट कैन बी प्रोवाइडेड बाय द टेंशन इन द स्ट्रिंग. ओके, सो जो भी टेंशन मैक्सिमम टेंशन है दैट टेंशन इट इज इक्वल टू एम इंटू ओमेगा स्क्वायर आर. R is a radius, m is a mass, omega is the angular speed. Okay, so यहाँ पे tension की value, maximum tension कितना है? So it is equals to 10 cent, sorry, it is equals to 10 newton. Okay, और उसके बाद m, mass की value दिया है 0.25 gram हम ले सकते, 2 pi kg ले सकते हैं, 250 gram दिया है और radius दिया है 10 centimeter. तो यहाँ पे सभी की वैल्यूज हम सब्स्टिट्यूट करेंगे. सभी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने के बाद दिस इज इक्वल टू 10 न्यूटन, मास है 250 ग्राम, इट इज इक्वल टू 0.25 मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय रेडियस, इट इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर विच इज इक्वल टू 0.1 मीटर. ओके, सो यहाँ पे 10 इट इज इक्वल टू 0.025 इंटू ओमेगा स्क्वायर. ओके, जब हम इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करें तो इट बिकम 0.025 इंटू ओमेगा स्क्वायर. अब यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर इट इज इक्वल टू 10 अपॉन 0.025 विच इज इक्वल टू 1000 अपॉन 2.5. Okay, so which is equals to 400. So इसकी value कितना आएगा 400. Okay, अब omega square की value 400 आ रहा है, तो omega की value कितना आना चाहिए? So omega is equals to 20. And what is its unit?
So unit is rad per second. Okay, so यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू आ रहा है, इट इज इक्वल टू 20 रेडियन पर सेकंड. द ऑप्शन इज ए, ऑप्शन इज अ करेक्ट वन. तो बच्चों हमने यहां पे लास्ट क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया. आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए. नेक्स्ट वीडियो विद अ न्यू टॉपिक, तब तक के लिए बाय बाय.